तो दोस्तों कल से काफ़ी परेशान था, टीन से ज़्यादा बारिश होने के चक्कर से पानी चू रहा था, चूने के कारण दोस्तों पंखे के सबसे। तो मैंने गाड़ी उठाई जल्दी से, तो मैं दुकान चला गया एमसी लेने के लिए, ताकि उसको एमसी लगा दे, हमें बारिश का चूना बंद मिले। जैसे मैं घर पे आया तो गाड़ी जैसे मैंने खड़ी करी, गाड़ी खड़ी करी, जैसे मैं अंदर जाने लगा तो चिंकी कुछ बना रही थी अपने ड्राइंग के साथ में। तो जैसे मैं आया तो दोस्तों जैसे आपके सामने एमसी लिए है, आप लोगों ने काफ़ी जगह यूज़ किया होगा दोस्तों इस तरह के। तो इसमें दो तरह का आपको मिलता है, एक काला एक ग्रे कलर का, दोनों को हम दोस्तों मिक्स कर देंगे। मिक्स करने का दोस्तों एक पदार्थ बन जाता है दोस्तों, जहाँ जहाँ पर फटा टीन है वो चिपका देंगे। पन्नी थी, पन्नी फेंक दिया हमने। फिर जहाँ जहाँ हम लोगों ने हाथ में लगड़ के दोस्तों जहाँ जहाँ टीन चूरा था दोस्तों, हमने जरूर फिक्स इट करके हमने बढ़िया करके फिक्स कर दिया दोस्तों। तो अगले बार से पता चलेगा हमने जहाँ जहाँ लगाया फिक्स हुआ है सही से नहीं हुआ है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते।